ये देख सकते भाई, इस भाई की टैलेंट को आप ज़रा देखिए भाई, इन्होंने अपने हाथों से पेट्रोल ट्रेन तैयार कर दिया भाई। भाई आप सपोर्ट तो करो मुझे। हज़ारों सब्सक्राइब हो सकते मेरे, 4000 घंटे का वॉच टाइम हो सकता है मेरा भी, 1 करोड़ व्यूज़ हो सकता है। बस आपको सपोर्ट चाहिए मेरे भाई। हो सकते, क्यों नहीं हो सकते, आप सपोर्ट तो करो। मैं इसी तरह का वीडियो लाता रहता हूँ मेरे भाई, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, लाइक करके ज़रूर बताना कि वीडियो कैसी लगी।